Let's continue our concept of thermochemistry. In my last lecture, I had dealt with enthalpy of combustion and its determination. मैंने बॉम्ब कैलोरीमीटर बड़े एलाबोरेट में समझाया था और एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन के बारे में और एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन से किसी भी रिएक्शन की एंथैल्पी लिखने का तरीका मैंने वह सारी चीज बताई थी. मैं अब थर्मोकेमिस्ट्री को वहीं से कंटिन्यू करता हूं. द नेक्स्ट इज द कंसेप्ट ऑफ बॉन्ड एनर्जी. The next important concept we introduce in thermochemistry is the concept of bond energy. Now, bond energy is energy required to break a bond. एक bond को तोड़ने के लिए जितनी energy हमें देना पड़ती है, that is termed as bond energy. Bond energy is energy required to break bond. For example, A B. यहां A और B के बीच में बना हुआ कोई bond है. इस bond को हम तोड़ते हैं. We break a bond. Now, in order to do this phenomena, whatever heat is needed, that is termed as bond energy. Now, either what do I mean? I take 1 mole of AB. 1 mole of AB मैंने लिया है. मतलब Avogadro's number of AB bond लिए हैं. A और B के इस तरह के Avogadro's number of molecule है. 1 mole है और Avogadro's number of मॉलिक्यूल्स है. इन सभी के बीच में हमने बॉन्ड तोड़ दिया और इस तरह से हमें 1 mole A के मिल गए, 1 mole B के मिल गए. इसका मतलब Avogadro's number of molecules of A और Avogadro's number of molecules of B. Now, breaking a bond is always a endothermic phenomena. कहीं पर भी यदि bond बना हुआ है और उस bond को यदि हमें तोड़ना है तो हमें हमेशा energy देना पड़ती है. It's always endothermic phenomena. It's always a endothermic phenomena. Means bond energy is always a positive value. Bond energy is always a positive value. Bond energy हमेशा एक positive value होती है. अब bond energy को इस तरह से define करने के बाद अब मैं कहता हूं जिस तरह से हमने किसी भी रिएक्शन की एंथैल्पी को एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन के टर्म्स में लिखा था, जिस तरह से हमने किसी भी रिएक्शन की एंथैल्पी को एंथैल्पी ऑफ कंबस्शन के टर्म्स में लिखा था, बिल्कुल उसी तरह से हम किसी भी रिएक्शन की एंथैल्पी को बॉन्ड एनर्जी के टर्म्स में भी लिख सकते हैं. फॉर एनी रिएक्शन For any reaction, enthalpy is given by summation of bond energy of reactant minus summation of bond energy of product. Once again, observe that here as well we have got summation of bond energy of reactant. Reactant pehle minus summation of bond energy of product. This is
enthalpy of any reaction. Now, once again, why do we have reactant first? Bond energy हम reactant का पहले लिख रहे हैं, minus bond energy of product ऐसा क्यों लिख रहे हैं? क्योंकि bond energy हम जिसके लिए define कर रहे हैं, that bond always appear on reactant side in the reaction. हम जिसकी bond energy define कर रहे हैं, here we used to say bond energy of AB. तो bond energy of AB जब हम बोल रहे हैं, तो bond reactant side appear हो रहा है. That's why, जब हम Hess law से किसी भी reaction के enthalpy को लिखने की कोशिश करेंगे, we will always get this expression that enthalpy of any reaction is summation of bond energy of reactant minus summation of bond energy of product. मैं इसी समय इस बात को एक example से बताता हूं. For example, bond energy of HH bond is A. Bond energy of ClCl bond is B. And bond energy of HCl bond is C. Now, first of all, what do this data imply? जो मैंने ऐसे लिखा है, bond energy. और bracket में लिखा है HH. इसका मतलब HH bond की energy दो hydrogen atom के बीच में दी एक single bond है, तो उसकी energy A है. Now it means that यदि हम दो हाइड्रोजन के बीच के बने हुए बॉन्ड को तोड़ते हैं और एटॉमिक हाइड्रोजन बनाते हैं, ड्यूरिंग दिस रिएक्शन एंथैल्पी वुड बी प्लस ए. इसका मतलब इफ वी टेक वन मोल ऑफ हाइड्रोजन गैस एंड दैट वन मोल ऑफ हाइड्रोजन गैस इज डिसोसिएटेड to give you two moles of hydrogen atom. In that case, during this phenomena, we need to put in plus A amount of heat or plus A amount of energy. एक mole HH bond को तोड़ने के लिए हमें plus A amount of energy देना पड़ेगी. इसी तरह से bond energy of ClCl bond लिखा है, इसका मतलब ClCl के बीच में बने हुए बॉन्ड को हम तोड़ते हैं और दो क्लोरीन के एटम्स में कन्वर्ट करते हैं. इस दौरान डेल्टा H2S प्लस B, मतलब एक मोल क्लोरीन गैस ली जाए, एक मोल क्लोरीन गैस को के अंदर जितने भी क्लोरीन एटम के बीच में बने हुए बॉन्ड है उनको तोड़ दिया जाए और वहां पर एटॉमिक क्लोरीन बनाया जाए, टू टाइम्स एवोगैड्रोस नंबर ऑफ एटॉमिक क्लोरीन बनाया जाए, तो इस फिनोमेना के दौरान हमें प्लस बी अमाउंट ऑफ एनर्जी देना होगी. नाउ बॉन्ड एनर्जी ऑफ HCl बॉन्ड इज HCl गिविंग यू H प्लस Cl एंड डेल्टा H3 इज प्लस C. इसका मतलब है HCl बॉन्ड बना हुआ है हाइड्रोजन और क्लोरीन के बीच में, HCl बॉन्ड बना हुआ है और वहां पर HCl गैस है. इस HCl गैस को डिसोसिएट करते हैं, हाइड्रोजन एटम को अलग कर देते हैं, क्लोरीन एटम को अलग कर देते हैं. ड्यूरिंग दिस फिनोमेना वी नीड टू पुट इन प्लस सी अमाउंट ऑफ एनर्जी. नाउ बेस्ड ऑन दिस, इफ समबडी आस्क व्हाट वुड बी एंथैल्पी ऑफ दिस रिएक्शन, H2 plus Cl2 gives you twice HCl gas. इस reaction की enthalpy क्या होगी? Now, here we apply this concept. जो हमने कहा है, for any reaction, किसी भी reaction के लिए, जैसे कि यह, this is a reaction. In this reaction, a mole of hydrogen is combining with a mole of chlorine in order to give you two moles of HCl. For this reaction,
This is the enthalpy, delta H. Some heat would be liberated. Now, enthalpy of this reaction may be written in terms of bond energy. And how it would be written in terms of bond energy? It's a summation of bond energy of reactant minus summation of bond energy of product. It's a summation of bond energy of reactant minus summation of bond energy of product. Ab main is concept ko kaise apply karunga? Enthalpy of reaction is. Hamare paas reactant hai hydrogen gas aur chlorine gas. हाइड्रोजन और क्लोरीन गैस की बॉन्ड एनर्जी इन दोनों का सम दैट इज समेशन ऑफ बॉन्ड एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट. हाइड्रोजन में वी यूज्ड टू हैव एच एच बॉन्ड, इट्स बॉन्ड एनर्जी ऑफ एच एच प्लस बॉन्ड एनर्जी ऑफ सी एल सी एल. दिस इज बॉन्ड एनर्जी ऑफ रिएक्टेंट. रिएक्टेंट में हाइड्रोजन की बॉन्ड एनर्जी और क्लोरीन की बॉन्ड माइनस बॉन्ड एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट. प्रोडक्ट में एचसीएल है, एचसीएल में दो एचसीएल बॉन्ड है, टू टाइम्स बॉन्ड एनर्जी ऑफ एचसीएल. दिस हाउ वी अप्लाई दिस कंसेप्ट. मैं इसे दोबारा इस तरह से लिख दूंगा, डेल्टा एच इक्वल ना बॉन्ड एनर्जी ऑफ एच एच बॉन्ड इज ए, सी एल सी एल बॉन्ड इज बी, ए प्लस बी माइनस टू टाइम्स सी. इस रिएक्शन की यह एंथैल्पी इस तरह से लिखी जा सकती है. ऑब्जर्व दिस, दिस इज द कंसेप्ट ऑफ बॉन्ड एनर्जी. ऑल्दो दिस इज अ बेसिक अ प्राइमरी कंसेप्ट. अभी मैं इसको बहुत एलाबोरेट में समझाऊंगा, अलग अलग केसेस में और अलग अलग सिचुएशन में समझाऊंगा कि बॉन्ड एनर्जी को कैसे अकाउंट करा जाता है और किस तरह से इस एक्सप्रेशन को अप्लाई करा जाता है. इधर मैं दोबारा एक बात बता देता हूं, फॉर एनी रिएक्शन एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन इज गिवन बाय summation of bond energy of reactant minus summation of bond energy of product. मतलब reactant के सभी bond की energy को add कर दीजिए minus product के सभी bond की energy को add करके minus कर दीजिए. That would be enthalpy of reaction. अब bond energy के concept को और भी further समझाने के लिए मैं कुछ enthalpies और introduce कर जाता हूं. मैं अब सबसे पहले समझाऊंगा एंथैल्पी ऑफ फेस चेंज. एंथैल्पी ऑफ फेस चेंज, फेस चेंज मतलब जब एक स्टेट से दूसरा स्टेट में ट्रांसफॉर्मेशन होता है, व्हेन सब्सटेंस इन वन फेस गेट्स कन्वर्टेड इनटू अनदर फेस, व्हेन सॉलिड गेट कन्वर्टेड इनटू लिक्विड और सॉलिड गेट कन्वर्टेड इनटू गैस और लिक्विड गेट्स कन्वर्टेड इनटू गैस और सॉलिड गेट्स कन्वर्टेड इनटू लिक्विड, दैट इज द फेस चेंज. मैं सबसे पहले आपको समझाता हूं एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन. एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन, हम इसे डेल्टा एच ऑफ वेपोराइजेशन इस तरह से डिनोट करते हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट डू यू मीन बाय वेपोराइजेशन? वेपोराइजेशन फिनोमेना होता क्या है? व्हाट इज वेपोराइजेशन? इट्स ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ लिक्विड इनटू गैस एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर. वेपोराइजेशन इज कन्वर्जन ऑफ लिक्विड इनटू गैस एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर. कॉन्स्टेंट टेम्परेचर पर जब लिक्विड गैस में कन्वर्ट होता है तो उसको हम वेपोराइजेशन कहते हैं. फॉर एग्जाम्पल, इस कमरे में फैला हुआ पानी वो धीरे धीरे उड़ जाए, टेम्परेचर कॉन्स्टेंट रहते हुए उड़ जाए, तो उसको हम वेपोराइजेशन कहते हैं. फॉर एग्जाम्पल, हम परफ्यूम की बॉटल को खोल दें और परफ्यूम की बॉटल को खोलने पर वह लिक्विड
परफ्यूम इवापोरेट हो जाता है, वह वेपर्स में कन्वर्ट हो जाता है और एटमॉस्फेयर में फैल जाता है, दैट इज वेपोराइजेशन। फॉर एग्जाम्पल पेट्रोल पंप पर पेट्रोल फैला हुआ और वो पेट्रोल धीरे धीरे उड़ता चला जाए, दैट इज वेपोराइजेशन। नाउ व्हाट इज एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन? एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन इज द चेंज इन एंथैल्पी व्हेन वन मोल ऑफ अ लिक्विड gets converted into one mole of gas at constant temperature. A is a liquid and it gets converted into gas. Now this is the phenomenon of vaporization. इसे हम vaporization phenomenon कहते हैं. A which is in liquid state, it gets converted into A in gas, gaseous state. Now, एक मोल A का लिया जाए, one mole of A in liquid phase gets converted into one mole of A in gas phase at constant temperature. Now, the enthalpy of vaporization is the change in enthalpy. The change in enthalpy when one mole of a liquid gets converted into one mole of a gas at constant temperature. Now, it's always a endothermic phenomena. यह हमेशा एक endothermic phenomena है. Enthalpy of vaporization हमेशा एक पॉजिटिव वैल्यू होती है. जब भी लिक्विड गैस में कन्वर्ट होता है तो वहां पर हीट एब्जॉर्ब होती है, वहां पर एनर्जी एब्जॉर्ब होती है. एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन हमेशा एक पॉजिटिव वैल्यू होती है. ना हम एक टर्म फिजिक्स में इंट्रोड्यूस करते हैं, लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन. हम फिजिक्स में टर्म इंट्रोड्यूस करते हैं लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन. लेटेंट हीट हम कैसे डिफाइन करते हैं? इट्स ऑलमोस्ट इन द सिमिलर मैनर. लेटेंट हीट ऑफ वेपोरेशन इज हीट रिक्वायर्ड टू ट्रांसफॉर्म 1 ग्राम ऑफ लिक्विड इंटू 1 ग्राम ऑफ गैस एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर. लेटेंट हीट ऑफ वेपोरेशन इज हीट रिक्वायर्ड टू कन्वर्ट 1 ग्राम ऑफ लिक्विड इंटू 1 ग्राम ऑफ गैस एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर. Now, if latent heat of vaporization of water is 540 calories per gram, if latent heat of vaporization of water is 540 calories per gram, based on this data, can you tell me what is enthalpy of vaporization of water? सबसे पहले जो डेटा दिया हुआ है, लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन ऑफ वॉटर इज 540 कैलोरीज पर ग्राम. लेटेंट हीट क्या है? इट्स हीट रिक्वायर्ड to convert 1 gram of liquid into 1 gram of gas. 1 gram liquid को 1 gram gas में convert करने के लिए जो heat देना पड़ती है, that is latent heat. Latent heat of vaporization of water is 540 calories per gram. Based on this data, now can you tell me what is enthalpy of vaporization of water? देखिए, the clue to the problem is
observe the difference in the definition of enthalpy of vaporization and the latent heat of vaporization. The phenomena is same, but enthalpy of vaporization is always defined for 1 mole of liquid, while latent heat of vaporization is defined for 1 gram of liquid. Dono hi data mein jo physical process hai waha same hai. H2O in liquid state is getting converted into H2O in gaseous state. Phenomena same hai. जब हमसे एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन पूछी गई है तो हमसे इस रिएक्शन की एंथैल्पी पूछी गई है और एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन बताते समय हमें यह बताना होगा जब 1 मोल ऑफ वाटर मींस 18 ग्राम्स ऑफ वाटर व्हेन 1 मोल ऑफ वाटर गेट्स कन्वर्टेड इनटू 1 मोल ऑफ स्टीम और 18 ग्राम्स ऑफ वाटर गेट्स कन्वर्टेड इनटू 18 ग्राम्स ऑफ स्टीम उस दौरान एंथैल्पी चेंज क्या होगा क्या आप मुझे बताएंगे कितना होगा अजी अच्छी भाई कब चाहते हैं सर व्हाट मस्ट बी एंथैल्पी ऑफ वेपराइजेशन ऑफ वाटर That seems to be correct answer. Now, 540 calories of heat is required for 1 gram of water. 18 grams of water would consume 18 into 540 calories per mole. This would be the enthalpy. It would be a positive value. We multiply it and it's 9720 calories per mole, or we used to say it's 9.72 kilocalories per mole. That is enthalpy of vaporization. Ab hum is enthalpy of vaporization ko zara soche ki aakhir yah enthalpy hai kya? Yadi hum enthalpy of vaporization of water ki hi baat kare. जरा सोचिए हम इस वेपोराइजेशन फिनोमेना के दौरान आखिर कर क्या रहे हैं व्हाई डू वी हैव वाटर इन लिक्विड स्टेट व्हाई डू वी हैव वाटर इन लिक्विड स्टेट इज देयर द आंसर वाटर लिक्विड स्टेट में क्यों होता है Why do we have water in liquid state? हाँ water liquid state में क्यों है मैं भी thermochemistry की बातचीत नहीं कर रहा हूं मैं तो एक जनरल कंसेप्ट की बात कर रहा हूं कि वाटर H2O आप ऐसे सोचो H2O का मॉलिक्यूलर वेट कितना है 18 यदि किसी मॉलिक्यूल का मॉलिक्यूलर वेट 18 है इतना कम मॉलिक्यूलर वेट है तो क्या उस सब्सटेंस को लिक्विड स्टेट में होना चाहिए इतना कम यदि किसी सब्सटेंस का मॉलिक्यूलर वेट है लाइक 18 तो उसे वाकई में तो गैसियस स्टेट में होना चाहिए बॉन्ड एनर्जी ज्यादा ना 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 अभी भी टू द पॉइंट आंसर नहीं है देखिए ऑक्सीजन के नीचे क्या होता है पीरियोडिक टेबल में ऑक्सीजन के नीचे क्या होता है सल्फर जैसे ऑक्सीजन और हाइड्रोजन का कंपाउंड है H2O ऐसे सल्फर और हाइड्रोजन का क्या कंपाउंड है H2S अब H2S का मॉलिक्यूलर वेट कितना है 34
H2S का मॉलिक्यूलर वेट 34 है, H2S भारी मॉलिक्यूल है, उसका मॉलिक्यूलर वेट 34 है, फिर भी H2S गैसियस स्टेट में, H2S गैस होती है, जबकि H2O जो कि इन कंपैरिजन टू H2S इट्स अ लाइटर मॉलिक्यूल, ये हल्का मॉलिक्यूल है, इसका मॉलिक्यूलर वेट 18 ही है, फिर भी H2O लिक्विड स्टेट में है. नाउ व्हाई H2O इज इन लिक्विड स्टेट? इतना कम मॉलिक्यूलर वेट होने के बावजूद भी, देखिए मैं कह रहा हूं इधर कहीं थर्मोकेमिस्ट्री से कोई लेना देना है ही नहीं. इट्स बिकॉज ऑफ द हाइड्रोजन बॉन्डिंग बिटवीन वाटर मॉलिक्यूल्स. लिक्विड वाटर में ढेर सारे H2O के मॉलिक्यूल्स इस तरह से एक दूसरे के साथ जुड़े हुए होते हैं, इनके बीच में वीक हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है. यह H2O मॉलिक्यूल है, यह H2O मॉलिक्यूल है, यह H2O मॉलिक्यूल बगल वाले वाटर मॉलिक्यूल के साथ में जुड़ा हुआ है. इस ऑक्सीजन का लोन पेयर इस हाइड्रोजन के साथ में एक वीक बॉन्डिंग बना लिया, एंड दैट वीक बॉन्डिंग इज हाइड्रोजन बॉन्डिंग. इसी तरह से इस ऑक्सीजन के लोन पेयर ने इस हाइड्रोजन के साथ में एक वीक बॉन्डिंग बना लिया. इस तरह से हजारों लाखों वाटर मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के साथ इस वीक हाइड्रोजन बॉन्डिंग के द्वारा लंबी लंबी चेन बनाकर एक दूसरे के साथ जुड़े हुए होते हैं, और उनके इस तरह से जुड़े हुए होने से वहां पर वाटर का इफेक्टिव मॉलिक्यूलर वेट बढ़ जाता है. भले ही एक H2O मॉलिक्यूल का मॉलिक्यूलर वेट 18 है, मगर यह लंबी सी जो चेन बन जाती है काफी भारी हो जाती है, और जब यह काफी भारी हो जाती है तो यह उड़ नहीं पाती है, तो यह गैसियस स्टेट में एग्जिस्ट नहीं कर पाती है, और ऐसी कंडीशन में यह वाटर लिक्विड स्टेट में हो जाता है. दिस इज H2O इन लिक्विड स्टेट. वी यूज टू से H2O एग्जिस्ट इन लिक्विड स्टेट बिकॉज ऑफ वीक हाइड्रोजन बॉन्डिंग बिटवीन वाटर मॉलिक्यूल्स. ऑल्दो H2O हैव गॉट वेरी लेस मॉलिक्यूलर वेट, इवन देन with that much less molecular weight, H2O must exist in gaseous state, but instead of existing in gaseous state, actually H2O exists in liquid state at normal condition. It's because of such a type of hydrogen bonding. Up. Jab hum H2O को वेपोराइज कर रहे हैं, तो वाकई में हम कर क्या रहे हैं? हम जब इस तरह से वेपोराइजेशन फिनोमेना कर रहे हैं H2O लिक्विड स्टेट में जो है उसको गैसियस स्टेट में जब कन्वर्ट कर रहे हैं, if we look into this phenomena, we say during this vaporization phenomena hum in sabhi H2O ke beech mein bana hua ye jo hydrogen bond hai, jo weak hydrogen bond hai, waqai mein hum is weak hydrogen bond ko tod rahe hain. Hum H2O ko जो ये हीट दे रहे हैं 9720 कैलोरीज हीट को देकर, इस हीट को देकर हम ये सारे हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ दे रहे हैं, और इस तरह से
जब हम सारे हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ देते हैं तो ये सारे H2O मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से बिल्कुल अलग हो जाते हैं और एक दूसरे से बिल्कुल अलग होकर अब यह पूरी तरह से रैंडम मोशन करने लगते हैं और गैस के माफिक बिहेव करने लगते हैं। हमने वेपराइजेशन फिनोमेना के दौरान इनफैक्ट यह काम करा है। हमने वाटर वाटर मॉलिक्यूल्स के बीच के सारे सारे हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ दिया और हर एक वाटर मॉलिक्यूल को एक दूसरे से अलग कर दिया, हर एक वाटर मॉलिक्यूल को एक दूसरे से दूर कर दिया और अब यह वाटर मॉलिक्यूल्स रैंडम मोशन कर सकते। पहले वाटर मॉलिक्यूल्स रैंडम मोशन नहीं कर पा रहे थे, अब हमने वाटर मॉलिक्यूल्स को रैंडम मोशन करने लायक बना दिया। दिस इज वेपोराइजेशन फिनोमेना। सो व्हाट डू वी से वेपोराइजेशन फिनोमेना इज? वी यूज टू से एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन ऑफ वाटर इज इनफैक्ट बॉन्ड एनर्जी ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड इन लिक्विड वाटर। इन शॉर्ट वेल से एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन ऑफ वाटर इज बॉन्ड एनर्जी ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड इन लिक्विड वाटर। लिक्विड वाटर में वन मोल लिक्विड वाटर में ढेर सारे हाइड्रोजन बॉन्ड है। वन मोल लिक्विड वाटर में ढेर सारे हाइड्रोजन बॉन्ड है। उन सभी हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ दिया गया है और उन सभी हाइड्रोजन बॉन्ड को तोड़ने के लिए हमें जो एनर्जी की आवश्यकता है, जिसे हम कहेंगे बॉन्ड एनर्जी ऑफ हाइड्रोजन बॉन्ड, दैट इज इन फैक्ट एंथैल्पी ऑफ वेपोराइजेशन ऑफ वाटर। इस बात को समझिए, नॉट ओनली फॉर वाटर, आई मे राइट इट फॉर एनी लिक्विड, फॉर एग्जाम्पल बेंजीन C6H6 इन लिक्विड स्टेट। नाउ C6H6 इन लिक्विड स्टेट। नाउ व्हाई डू बेंजीन एग्जिस्ट इन लिक्विड स्टेट? वी यूज टू से बेंजीन एग्जिस्ट इन लिक्विड स्टेट बिकॉज देयर इज वीक वंडरवॉल बॉन्डिंग बिटवीन बेंजीन मॉलिक्यूल्स। ढेर सारे बेंजीन मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के साथ वंडरवॉल बॉन्डिंग की वजह से जुड़े हुए हैं। देयर इज अ वीक वंडरवॉल बॉन्डिंग बिटवीन बेंजीन मॉलिक्यूल्स। इस वजह से ढेर सारे बेंजीन मॉलिक्यूल एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, चुपके हुए हैं। इस वजह से बेंजीन लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट कर रहा है। नाउ दिस बेंजीन मे बी कन्वर्टेड इनटू बेंजीन वेपर्स। नाउ दिस बेंजीन इन लिक्विड स्टेट इज गेटिंग ट्रांसफॉर्म्ड इनटू बेंजीन इन वेपर स्टेट। Now this is vaporization of benzene. इस फिनोमेना को हम कहेंगे vaporization of benzene. And the enthalpy change during this process would be termed as enthalpy of vaporization of बेंजीन। वी डिनोट इट लाइक दिस, डेल्टा एच ऑफ वेपोराइजेशन ऑफ
C6H6. Once again, it would be an endothermic phenomena. It would be a positive value. And this enthalpy of vaporization of benzene